हेलो फ्रेंड्स, तो गाइस आज मैं बात करने वाला हूँ ऑल इलेक्ट्रिक BMW iX1 के बारे में, जो कि ऑफिशियली इंडिया के अंदर जो है वो लॉन्च हो गए हैं। इन ट्रेंड ये हमें एक सिंगल वेरिएंट के अंदर जो है वो देखने को मिलेगी, जिसका नाम हमें X-Drive 30 के नेम से जो है वो देखने को मिलने वाला है। एंड बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, वेरिएंट के अंदर में किस तरह के स्पेसिफिकेशन या फिर जो प्राइसिंग है, जो कि हमें 66.90 लाख रुपीज़ से ही जो है हमें देखने को मिलेगा। एंड बात कर लेते हैं फ्रेंड्स के एक्सटीरियर या फिर इंटीरियर डिज़ाइन के बारे में। एंड बात कर लेते हैं फ्रेंड्स के एक्सटीरियर के बारे में। तो फ्रेंड्स के एक्सटीरियर में हमें जो BMW X1 का जो एक्सटीरियर देखने को मिलता है, उसी के अंदर हमें कुछ ब्लू एसेंट्स देखने को मिलेंगे। एंड बात करें फ्रेंड अगर पावर ट्रांसमिशन के बारे में, तो फ्रेंड ये हमें 2 डिफरेंट पावर ट्रांसमिशन के अंदर जो है हमें देखने को मिलने वाली है, जिसके अंदर में 66.4 किलोवाट की हमें बैटरी पैक देखने को मिलेगी, जो कि हमें 2 इलेक्ट्रिक मोटर्स के साथ, यानी कि फ्रेंड ये हमें 308 bhp की पावर के साथ एंड 494 Nm टॉर्क के साथ जो है हमें देखने को मिलने वाली है। एंड फ्रेंड ये हमें सिंगल चार्ज के अंदर 440 किलोमीटर की ड्राइव रेंज के साथ जो है हमें देखने को मिलेगी। एंड साथ ही में हमें 11 किलोवाट का हमें AC चार्जर एंड 130 किलोवाट का हमें जो DC फास्ट चार्जिंग ऑप्शन है वो देखने को मिलेगा। एंड बात करें अगर इसके इंटीरियर फीचर्स के बारे में, तो फ्रेंड्स इसके अंदर ना एडेप्टिव हेडलैम्प सेटअप, एडेप्टिव सस्पेंशन, ड्यूअल क्लाइमेट कंट्रोल, ड्राइवर सीट मेमोरी फंक्शन, पैनोरामिक सनरूफ, कनेक्टेड कार टैग, हैंड्स फ्री पार्किंग, थर्मल गार्डन साउंड सिस्टम, एडास फंक्शन, ESC, ट्रैक्शन कंट्रोल एंड टायर प्रेशर मॉनिटरिंग जैसे फीचर्स भी जो है हमें देखने को मिलेंगे। तो फिर आदर्श कार के बारे में इतने स्पेसिफिकेशन एंड जो फ्यूचर्स है वही देखने को मिलेंगे। एंड गाइस और भी अगर इसके बारे में कुछ नई इन्फॉर्मेशन आती है तो जल्दी मैं एक और नई वीडियो लेके आऊँगा। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। एंड फ्रेंड इस तरह से अगर आपको हमारे नई इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने हो तो फ्रेंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। एंड वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करें।